भाई इस मेरे हाथों से बना हुआ ट्रैक्टर को देखो, जो कि सब कुछ मैंने अपने हाथों से बनाया, टायर से लेके पूरे बॉडी तक मैंने सब कुछ बना दिया। क्योंकि ये मेरा पहला ट्रैक्टर तो कुछ चीजों का मेरे को साइज का जजमेंट नहीं मिल पाया, मैंने पूरी जान लगा दी इसको बनाने। भाई आप लोगों का फेवरेट मैंने म्यूजिक सिस्टम पर भी अच्छे से काम किया, मैंने 4 स्पीकर यूज किया है ताकि अच्छा खासा आवाज भी निकाल सके। फिर मैंने इसको पेंट वगैरह करके काफी खूबसूरत बना दिया। अब लग रहा है ना मस्त बवाल चीज। कुछ भाइयों का डिमांड था कि चैन वाला स्टीयरिंग लगाओ, तो वो भी कर दिया, जो कि उम्मीद से भी ज्यादा अच्छा दिख रहा है। बाकी मैंने और भी चीजों पर काम किया जो कि आप देख पाएंगे। और भाई धीरे धीरे सारा पेंटिंग का भी काम शुरू कर दिया। इसको चलाए हुए काफी दिन हो गया, तो मैं सोच रहा हूँ अगली